को भी दिन भर यॉर्निंग होती रहती है। सिर्फ नींद की कमी ही नहीं, इसकी वजह नहीं होती नींद की कमी, कभी कभी बॉडी एक सिग्नल भेज रही होती है, मुझे और ऑक्सीजन चाहिए। आज हम एयर कंडीशन रूम्स, क्लोज्ड ऑफिसेज और स्क्रीन्स के बीच में जी रहे हैं। फ्रेश हवा कम मिल रही है, इसलिए बॉडी बोलती है, सुनो ना सुनो ना, सुन लो ना, यॉर्निंग करके ऑक्सीजन बढ़ाओ ना। सॉल्यूशन सिंपल है। अगर यॉर्निंग ज़्यादा आती क्या करें? सुबह जल्दी उठकर 10-15 मिनट सनलाइट लें, नेचर में वॉक करें, डीप ब्रीदिंग। सुबह उठते ही फोन मत पकड़ो, अपनी बॉडी की आवाज़ सुनो, सुनो ना सुनो ना, सुन लो ना। बॉडी हमेशा सिग्नल्स देती है, कभी जमाई से, कभी थकान से, कभी स्ट्रेस से। अगर हम बॉडी को इग्नोर करते रहे तब बॉडी एक दिन लाउड अलार्म बजाती है, डिजीज के फॉर्म में। इसलिए सिग्नल को सुनो, डिजीज को आने मत दो। इसलिए आज से एक हैबिट स्टार्ट करो, सुबह उठकर बस 3 डीप ब्रेथ्स लो और बोलो, थैंक यू यूनिवर्स फॉर द फ्रेश ऑक्सीजन, थैंक यू यूनिवर्स फॉर द मैजिकल एयर आई ब्रीथ। फिर देखो, एनर्जी भी बढ़ेगी, मूड भी और हेल्थ भी। याद रखो, नेचर ही सबसे बड़ा डॉक्टर है। आपको दिन में कितनी बार जमाई आती है, कमेंट में लिखो यौन, अगर आपको भी यॉर्निंग होती है।